बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज और आने वाले मज़ीद 10 से 12 रोज़ के दौरान सितंबर के आखिर में और अक्टूबर के पहले हफ्ते के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा। खुश्क मौसम, तेज़ धूप का सिलसिला कब तक जारी रहने का इम्कान है, जबकि आने वाले दिनों के दौरान पोस्ट मानसून और मगरबी सिलसिलों के ज़ेर असर मुल्क के बेशतर इलाकों में मज़ीद मूसलाधार बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा मौसम डॉक्टर हनीफ की तातुन के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में खुश्क मौसम और तेज़ धूप का सिलसिला जारी है। तफसीलात के मुताबिक आज से आने वाली मज़ीद 5 से 6 रोज़ के दौरान सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा, जबकि अब रातों के दौरान आहिस्ता आहिस्ता खुनकी में इजाफे की वजह से सर्दी महसूस होने का इम्कान है। ताहम किसान शहरी नोट फरमा लें कि आने वाली मज़ीद 6 से 7 रोज़ के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहने के बाद सितंबर के आखिरी दिनों के दौरान 29-30 सितंबर से लेकर अक्टूबर के पहले हफ्ते के दौरान और 7 अक्टूबर तक पोस्ट मानसून और मगरबी हवाओं के ज़ेर असर एक मरतबा फिर से कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा समेत पंजाब के मुख्तलिफ जनूबी इलाकों में खसूसन थरपारकर, नगर पारकर, मिठी, इस्लामकोट समेत ज़ेहनी जनूबी सिंध और सूबा सिंध के दीगर इलाकों में कहीं कहीं गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ पोस्ट मानसून बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं। इस दौरान मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की मिकदार कहीं 50 मिलीमीटर और चंद एक इलाकों में 50 मिलीमीटर से ज़्यादा हो सकती है, जबकि मुल्क के शुमाली इलाकों में 100 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश होने का इम्कान है। ताहम नाज़रीन, अक्टूबर के पहले हफ्ते के दौरान मुल्क में बारिशें वक्फे वक्फे से जारी रहेंगी।